क्या माल है यार। बहुत बढ़िया। बढ़िया तो है यार। यही है तुम लोग की स्वर्गवासी माँ? हाँ यही है। वो देखो सोने की चिड़िया। क्या बनाया तुम? ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है। बहुत दो गला बाटी थी। तो गाइस आप लोग को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे आईडी को फॉलो कीजिए गाइस, क्योंकि आप लोगों के लिए हम लोग इतना दूर दूर लोकेशन पे आके वीडियो शूट कर रहे हैं। तो प्लीज सपोर्ट करो गाइस आप लोग। थैंक यू गाइस वीडियो लास्ट तक देखने के लिए।